नमस्कार, मेरी चैनल में आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों को छोले बनाकर दिखाऊंगी। इसको मैंने 5 घंटा भिगो कर रखा है और ये फूल गया है। अब इसको मैं एक कुकर में डालूंगी बॉईल करने के लिए। इसमें पानी डालूंगी। इसमें हाफ टी स्पून मैंने नमक लिया है। बेकिंग सोडा 1 चुटकी मैंने लिया है। अब मैं इसको बॉईल करूँगी। अब मैं फ्लेम को ऑन कर लेती हूँ। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने लिया है, ये 1 टमाटर है मीडियम साइज का, उसको मैंने पेस्ट करके रख लिया है। और ये तड़का के लिए मैंने लिया है जीरा, हाफ टी स्पून जीरा लिया, 2 लाल मिर्च, 1 तेज़पत्ता और 1 चुटकी हींग। और मसालों में मैंने लिया है हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून, लाल मिर्च पाउडर हाफ टी स्पून, धनिया पाउडर हाफ टी स्पून, जीरा पाउडर हाफ टी स्पून और ये गरम मसाला 1/4 टीस्पून। 1 चम्मच अदरक का पेस्ट, कसूरी मेथी हाफ टी स्पून और 1/4 टीस्पून मैंने काला नमक लिया और ये सादा नमक है स्वाद अनुसार। पहले मैं गैस को ऑन कर लेती हूँ। मैंने 1.5 चम्मच सरसों तेल डाल दिया। तेल मेरा गरम हो गया है। अब इसमें लाल मिर्च डाल दूँगी, 1 तेज़पत्ता और हींग और जीरा, इसको मैंने डाल दिया। अब मैं इसमें टमाटर का पेस्ट डालूँगी। टमाटर थोड़ा पक जाएगा, उसके बाद मैं मसाला डालूँगी। ये मैंने सारे मसाले इसमें डाल दिए और 1 चम्मच अदरक का पेस्ट वो भी डाल दिए। मसालों को तब तक भूनना है जब तक ये तेल ना छोड़ दे। अब मैं इसमें नमक डालूँगी। ये थोड़ा कम ही डालना है क्योंकि हम छोले में नमक डाल कर पकाया है। मैं थोड़ा पानी डालती हूँ है ताकि ये नीचे ना जल जाए। इसमें से बहुत खुशबू आ रहा है। मसाला भून चुका है। इसमें चारों तरफ किनारों में तेल छोड़ दिया है। अब मैं इसमें चने को डाल दूँगी। अब मैं इसमें पानी डाल दूँगी। छोले बनकर तैयार हो गया है। अब मैं इसमें कसूरी मेथी को क्रश करके, हाथों से क्रश करके इसमें डाल दूँगी
और ये एक पिंच जो काला नमक लिया था इसको भी मैं अब डाल दूँगी। इसको मिला लेती हूँ। बहुत सुगंध भी आ रहा है और कलर भी बहुत बढ़िया आया है। ये मेरा छोले बनकर तैयार है। इसको एक बर्तन में डाल लेती हूँ। छोले बनकर तैयार है। इसको रोटी, पराठा या पूड़ी के साथ खा सकते हैं।